हे गाइस, ट्रैवल यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो को मज़ा ले पाएंगे। तो गाइस, मैं आपके लाया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉय और ये है एक मोटरसाइकिल ट्रैक सेट। तो गाइस, काफ़ी ज़्यादा व्यूवर डिमांड कर रहे थे कि ट्रैक सेट्स की वीडियो लाओ, तो गाइस मैं आपके लिए ले आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रैक सेट की वीडियो। और इसमें मिलेंगे हमें 2 बाइक्स और ये ट्रैक, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इमेज में, बिल्कुल इसी टाइप का ये ट्रैक है। तो गाइस, इस पर जो लिखा हुआ है काफ़ी अच्छी चीज़ें इस पर लिखी हुई है कि क्या क्या करता है। इसमें आपको मिलेगा एक्सट्रीम सिमुलेटिव एक्शन, रियलिस्टिक इंजन साउंड, फ्लिप एक्शन रैम्प एंड कंट्रोल स्पीड। तो गाइस, जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग। कीमत की बात करें गाइस, तो इसकी जो कीमत है वो है 500 रुपीज़। ये मैंने परचेज़ किया ऑफलाइन मार्केट से, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो इसको करेंगे ओपन यहाँ से। इन्हें बाहर निकालते हैं पहले हम। ये गाइस का कंट्रोलर, जिसपे कि ये कंट्रोल होगा, और ये है बाइक की तरह बिल्कुल, ये देखिए, ठीक है। ये चाबी है, इसे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो मेन कंट्रोलर यही है। इसे रखते हैं साइड में और देखते हैं कि बॉक्स में और क्या क्या मिलता है हमें। तो इसे रखते हैं साइड में। तो गाइस, ये सारी चीज़ें मिलती है इस बॉक्स के अंदर। आपको एक मिलता है कंट्रोलर, जो कि कंट्रोल होता है बैटरी से, इसमें बैटरी लगानी पड़ती है हमें। ये है ट्रैक सेट्स, ये सारी ट्रैक सेट्स के एक्सेसरीज हैं। और ये है हमारे पास, इसमें है आपको मिलेंगी 2 बाइक्स और एक ये स्टैंड है, ठीक है। और ये है यूज़र मैनुअल, कैसे आपको सेट करना है सब कुछ इसमें दिया गया है गाइस। आप आराम से ईजिली इसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए से करते हैं इसकी सेटिंग और उसके बाद फिर करेंगे हम इसकी टेस्टिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हे गाइस, तो हमारा ट्रैक हो गया है रेडी
और इसमें डाल दिए हमने बैटरी। अब टाइम है टेस्टिंग टाइम।